Good evening, students. Welcome to All India English Solution. Today we will discuss जॉन कीट्स इम्पोर्टेंट लाइंस. जॉन कीट्स की पोएम्स की कुछ इम्पोर्टेंट लाइंस हैं, इस वीडियो में आज हम डिस्कस करेंगे. Let his divinity overflowing die in music through the vales of Thistlev. वेल्स मीन्स होता है घाटी. एंडीमियन बुक फर्स्ट, कि उसकी दिव्यता को, डिवाइनिटी मीन्स होता है दिव्यता, उसकी दिव्यता को थीसले की घाटी से होकर के संगीत में प्रवाहित होने दो. लेट हिज डिवाइनिटी ओवरफ्लोइंग डाई इन म्यूजिक थ्रू द वेल्स ऑफ थीसले. तो थीसले इज़ अ काइंड ऑफ वैली, वेल और वैली. उसकी दिव्यता को थीसले की घाटी से होकर के संगीत में प्रवाहित होने दो. दीज लाइन्स हैव बीन टेकन फ्रॉम एंडीमियन बुक फर्स्ट. थीसले इज नोन एज एलिया. तो एलिया भी इसे कहा जाता है थीसले को. और एलिया का यूज़ किया है होमर ने अपने वर्क ओडिसी में. अपने वर्क ओडिसी में होमर ने यूज़ किया है. और थीसले को और क्या कहा जाता है? एलिया. AEOLIA. तो थीसले को एलिया भी बोला जाता है. ये वर्ड होमर ने अपने वर्क ओडिसी में यूज़ किया है. नेक्स्ट, हर लिप्स विद म्यूज़िक फॉर द वेलकमिंग. उसके लिप्स स्वागत के गीत गा रहे हैं, मीन्स वह स्वागत के गीत गा रही है. तो दिस लाइन हैज़ बीन टेकन फ्रॉम द पोएम एंडीमियन बुक फर्स्ट. नेक्स्ट, आई शैल डाई स्वीट वीनस बी माई स्टे. स्टे मीन्स होता है सहारा या आश्रय. मैं मर रहा हूँ, मैं मर जाऊँगा. ओ आई शैल डाई, तो पोइट कह रहा है कि मैं मर जाऊँगा. स्वीट वीनस, मेरा आश्रय बनो, मुझे सहारा दो. वेयर इज़ माई लवली मिस्ट्रेस. मेरी मिस्ट्रेस कहाँ है, मेरी प्रेमिका कहाँ है. वेल अवे आई डाई आई हियर आई फील माई विंग. मैं जब भी उसकी आवाज़ को सुनता हूँ तो मैं अपने आप को मरा हुआ महसूस करता हूँ. आई फील माई विंग, मैं अपने पंखों को महसूस कर रहा हूँ. तो these lines have been taken from the poem Endymion book third. Next, woe is me. वो मीन्स होता है दुख, सोरो. वो इज़ मी दैट आई शुड फॉन्डली मीन्स मूर्खतापूर्ण तरीके से. पार्ट मीन्स अलग होना. फ्रॉम माई डियर नेटिव लैंड. फुलिश मेड एंडीमियन बुक फोर्थ. वो इज़ मी, मुझे बहुत ज़्यादा दुख है, मीन्स मैं बहुत दुखी हूँ. आई शुड फॉन्डली पार्ट फ्रॉम माई डियर नेटिव लैंड. मैं मूर्खतापूर्ण तरीके से, मतलब मैं मूर्खतावश होकर, मतलब मूर्ख बन करके मूर्खता से मैंने अपने नेटिव लैंड को, मैंने अपनी स्थायी भूमि को छोड़ दिया है. मतलब मैं उससे अलग हुआ हूँ अपने नेटिव लैंड से. फुलिश मेड, हाय मूर्खतापूर्ण दासी. These lines have been taken from the poem Endymion book fourth. Next, to sorrow I bid good morrow and thought to leave her far away behind, but cheerily she loves me dearly. She is so constant to me and so kind, I would deceive her and so leave her. But she is so constant and so kind. Endymion
Book 4th. To sorrow I bade. To sorrow I bade good morrow. मैं दुख को अलविदा कर रहा हूँ. And thought to leave her far away behind. और मैं ये सोच रहा हूँ कि मैं उसे दूर कहीं पीछे छोड़ दूँ. But cheerily लेकिन खुशी से she loves me dearly. मतलब खुशी से मैं उसे पीछे छोड़ दूँ. She loves me dearly. वह मुझसे बहुत प्रेम करता. सोरो जो है दुख मेरे से बहुत. शी लव्स मी डियरली. वह मुझसे बहुत प्रेम करती है. शी इज़ सो कंस्टेंट टू मी. वह दृढ़ है. किसके लिए? मेरे लिए. वह लगातार, वह दृढ़ है, वह स्थिर है मेरे लिए. एंड सो काइंड, वो बहुत ज़्यादा दयालु है. आई वुड डिसीव हर, मैं उसे धोखा दे दूँगा. एंड सो लीव हर, और उसे छोड़ दूँगा. बट लेकिन यह दुख की बात है. शी इज़ सो कंस्टेंट एंड सो काइंड. वह बहुत ज़्यादा दृढ़ है और दयालु, और फिर भी मैं उसे छोड़ दूँगा. एंडीमियन बुक 4th. टू सोरो बेड गुड मोरो. मैं अलविदा कर रहा हूँ अच्छी मोरो को, अच्छी सुबह को. तो दुख को संबोधित करके कह रहे हैं कि मैं विदा कर रहा हूँ. मीन्स खुशियों को मैं विदा. टू सोरो बेड गुड मोरो, मैं अलविदा कर रहा हूँ सोरो को. लेकिन यह गुड मोरो, मैं अच्छी सुबह को, यहाँ पे ये होगा कि मैं अच्छी सुबह को क्या कर रहा हूँ? विदाई दे रहा हूँ. सोरो को संबोधित करते हुए कहते हैं. और एंड थॉट टू लीव हर फार अवे बिहाइंड, और मैं सोच रहा हूँ मैं उसे पीछे छोड़ दूँ. बट चीयरली, और खुशी से मैं उसे पीछे छोड़ दूँ. शी लव्स मी डियरली, और वह मुझे बहुत ज़्यादा प्रिय है. शी इज़ सो कंस्टेंट टू मी एंड सो काइंड. वह मेरे लिए दृढ़ है, काइंड है. आई वुड डिसीव हर, मैं उसे धोखा दे दूँगा. एंड सो लीव हर, और इसलिए उसे छोड़ भी दूँगा. लेकिन मेरे लिए दुख की बात है. शी इज़ सो कंस्टेंट एंड सो काइंड. वह लगातार मेरे लिए दृढ़ भी रही है और दयालु भी रही है. तो दीज लाइन्स हैव बीन टेकन फ्रॉम द पोएम एंडीमियन बुक 4th. नेक्स्ट, एवर लेट द फैंसी रोम. रोम मीन्स होता है भटकना. प्लेजर नेवर इज एट होम. तो these lines have been taken from the poem Fancy. Ever let the fancy roam. कल्पना को, फैंसी, कल्पना को भटकने दो. प्लेजर नेवर इज एट होम. खुशी सदैव घर पर नहीं रहती. मीन्स खुशियाँ तो सदैव के लिए नहीं रहती, इसलिए कल्पना को भी भटकने दो. हमें खुशियाँ ज़्यादातर कहाँ मिलती हैं? कल्पना में. तो कह रहे हैं कल्पना को भटकने दो क्योंकि खुशियाँ सदैव नहीं रहती. तो दीज लाइन्स हैव बीन टेकन फ्रॉम द पोएम फैंसी. नेक्स्ट पोएम, नेक्स्ट लाइन, हैप्पी इज़ इंग्लैंड. इंग्लैंड खुश है. स्वीट हर आर्टलेस डॉटर्स. उसकी बेटियां बिल्कुल कैसी हैं? आर्टलेस हैं, निष्कपट हैं. तो दिस लाइन हैज़ बीन टेकन फ्रॉम द पोएम हैप्पी इज़ इंग्लैंड. आई कुड बी कंटेंट. बार्ड्स ऑफ पेशन एंड ऑफ मर्थ. बार्ड्स मीन्स होता है कवि, और मर्थ मीन्स होता है खुशी. जुनून और खुशी के कवियों, ये लेफ्ट, ये मतलब तुम, यू, ये हैव लेफ्ट योर सोल्स ऑन अर्थ. तुमने अपनी आत्मा को धरती पर छोड़ दिया है. हैव ये सोल्स इन हेवन टू. तुमने स्वर्ग में भी अपनी आत्मा को, मतलब तुम्हारी आत्मा स्वर्ग में भी है. ये क्वेश्चन कर रहे हैं कि क्या तुम्हारी आत्मा स्वर्ग में भी है? तुमने धरती पे तो अपनी आत्मा को छोड़ रखा है, लेकिन क्या तुम्हारी आत्मा स्वर्ग में भी है? डबल लिव्ड इन रीजन्स न्यू. और तुम क्या नए नए क्षेत्रों में दोहरा जीवन जी रहे हो? तो दीज लाइन्स हैव बीन टेकन फ्रॉम ओड बार्ड्स ऑफ पेशन एंड ऑफ मर्थ. बार्ड्स ऑफ पेशन एंड ऑफ मर्थ, ये हैव लेफ्ट योर सोल्स ऑन अर्थ. हैव ये सोल्स इन हेवन टू. डबल लिव्ड इन रीजन्स न्यू. कि जुनून और खुशी के कवियों, तुमने अपनी आत्मा को धरती पर छोड़ दिया है. और क्या
तुम्हारी आत्मा स्वर्ग में भी है। और डबल, लिव्ड इन रीजन्स न्यू, और क्या तुम नए क्षेत्रों में दोहरा जीवन जी रहे हो। तो दीज लाइन्स हैव बीन टेकन फ्रॉम द पोयम ओड बार्ड्स ऑफ पेशन एंड ऑफ मर्थ। नेक्स्ट, दाउ स्टिल अनरेविस्ड ब्राइड मीन्स होता है दुल्हन, ऑफ क्वाइटनेस द फोस्टर चाइल्ड ऑफ साइलेंस एंड स्लो टाइम सिल्वियन हिस्टोरियन who canst thus express a flowery tale more sweetly than our rhyme, ode on a Grecian urn। तुम तो अनरेविश्ड मीन्स होता है अनछुई, तुम तो शांति की अनछुई दुल्हन हो। दाउ फोस्टर चाइल्ड ऑफ साइलेंस एंड स्लो टाइम, और ये फिल इन द ब्लैंक्स में भी पूछ सकते हैं कि दाउ फोस्टर चाइल्ड ऑफ डैश एंड डैश टाइम, तो साइलेंस एंड स्लो। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन फिलअप करके भी पूछ लेते हैं, तो जब भी कोई इंपॉर्टेंट लाइन हो उन्हें अच्छे से ही पढ़ लेना। तो दाउ फोस्टर चाइल्ड ऑफ, कि तुम तो साइलेंस चुप्पी और धीमी गति से चलने वाले समय की फोस्टर चाइल्ड हो, पालक बच्ची हो। सिल्वियन हिस्टोरियन, हे वनों के इतिहासकार, सिल्वियन मीन्स होता वन, हे वन के इतिहासकार, हिस्टोरियंस मीन्स इतिहासकार, हे वन के इतिहासकार हु कैस्ट दस एक्सप्रेस अ फ्लारी टेल मोर स्वीटली देन अवर राइम। तुम तो, कि हम भी अपनी राइम मीन्स या पोएम्स होगा, कि हम भी पोएम को, अपने काव्य गीतों को, मतलब हम अपनी राइम्स को इतनी मधुरता से नहीं व्यक्त कर सकते जितने कि तुम एक फूलों की कहानी को बहुत अच्छे, मतलब बहुत मधुरता से व्यक्त कर सकते हो। तो दाउ स्टिल अनरेविस्ड ब्राइड ऑफ क्वाइटनेस, दाउ फोस्टर चाइल्ड ऑफ साइलेंस एंड स्लो टाइम, सिल्वियन हिस्टोरियन हु कास्ट दस एक्सप्रेस अ फ्लारी टेल फॉर मोर स्वीटली देन अवर राइम। दीज लाइन्स हैव बीन टेकन फ्रॉम ओड ऑन अ ग्रेशियन अर्न। कि तुम तो क्वाइटनेस चुप्पी की, शांति की, क्वाइटनेस शांति की अनछुई दुल्हन हो, तुम साइलेंस चुप्पी की और धीमी गति से चलने वाले समय की पालक बच्ची हो। हे वन के इतिहासकार, तुम इतने तो, मतलब हम भी अपनी कविता को इतने मधुरता से व्यक्त नहीं कर सकते जितने कि तुम बहुत मधुरता से एक फूलों की कहानी को व्यक्त कर देते हो। तो these lines have been taken from the poem Ode on a Grecian Urn. Thanks for watching this video. Please like, subscribe and share.